हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अरमान अंसारी। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं अपने बर्ड्स का अपने जावा बर्ड्स का अंडे बच्चे चेक करने के लिए और देखते हैं किस में अंडे किस में बच्चे हैं। तो दोस्तों, हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करिए। मिलते हैं, ये देखिए, चलते हम लोग वीडियो की जानिब। तो ये हमारा पहला मटकी है, इसमें 2 अंडे हैं। ये हमारा दूसरा मटकी है। ये हमारा दूसरा मटकी था, इसमें 6 अंडे दिखने को मिले हैं। दोस्तों, ये चीज़ चेक करिए। और ये हमारा तीसरा मटकी है। दोस्तों, जो भाई हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो वो लाजमी से लाइक और सब्सक्राइब कर लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह। अल्लाह हाफिज़।